हेलो फ्रेंड्स, वेलकम ओवर यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज हम करने जा रहे हैं C-Max DT 14,000 वर्सेस FND T70X के बीच में बैटल ग्राउंड। दोस्तों आप लोगों की बहुत ज़्यादा डिमांड आ रही थी कि यार इन दोनों मॉडल्स के बीच में भी बैटल ग्राउंड करिए। सो फाइनली आज हम बैटल ग्राउंड लेकर आ गए हैं। दोस्तों आज की वीडियो में हम दोनों मॉडल्स की साउंड क्वालिटी टेस्ट करने वाले। सो आप वीडियो को पूरे एंड तक देखिएगा एंड आपको लास्ट में पता लग जाएगा कि यार इन दोनों मॉडल्स में से एक्चुअल में यार कौन से मॉडल की साउंड क्वालिटी हमें ज़्यादा बढ़िया मिल जाती है। जैसा कि दोस्तों यार आप सबको पता है, हम साउंड टेस्ट वीडियो हो या बैटल ग्राउंड वीडियो, हम डिटेल पे स्पेसिफिकेशन फीचर्स के बारे में बात नहीं करते। सो दोस्तों मैं दोनों मॉडल्स की अनबॉक्सिंग वीडियोस के लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर आपको डिटेल पे स्पेसिफिकेशन फीचर्स के बारे में जानना होगा तो जरूर से आप अनबॉक्सिंग वीडियोस को देख लीजिएगा। दोस्तों अभी C-Max DT 14,000 का करंट प्राइस चल रहा है 12,000 रुपीज़। FND T70X का करंट प्राइस चल रहा है 15,000 रुपीज़। तो यार प्राइस पॉइंट में हमें काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिल जाता है। बट दोस्तों यार C-Max पर हमें 10 इंच के 4 सबवूफर मिल जाते हैं जो कि बहुत ज़्यादा पावरफुल है। सो हमें भी काफ़ी ज़्यादा एक्साइटमेंट हो रहा है कि यार इन दोनों मॉडल्स में से कौन सा मॉडल बेस्ट रहेगा। सो आज आपको बहुत मज़ा आने वाला है वीडियो में। एंड दोस्तों अगर आपको C-Max DT 14,000 को परचेस करना होगा तो डेफिनेटली आप गुप्ता रेडियो से परचेस कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैं गुप्ता रेडियोस की ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक दे दूंगा, आप वेबसाइट से परचेस कर सकते हैं। साथ में दोस्तों मैं गुप्ता रेडियोस का फ़ोन नंबर एंड एड्रेस भी डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगा। दोस्तों गुप्ता रेडियोस पर आपको COD की फैसिलिटी भी मिल जाती है, यानी कि कैश ऑन डिलीवरी। अगर दोस्तों आपको C-Max का कोई सा भी मॉडल परचेस करना होगा, टावर स्पीकर परचेस करना होगा, तो आप COD पर भी परचेस कर सकते हैं। दोस्तों जल्दी हम इन दोनों मॉडल्स का हिंदी पे भी साउंड टेस्ट लाने वाले हैं इंस्टाग्राम पर। सो अगर आपने अभी तक हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं करा है तो जल्दी से हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लीजिएगा। डिस्क्रिप्शन में मैं इंस्टाग्राम की ID का लिंक दे दूंगा। सो यार वक्त ज़्यादा ना गवाते हुए अपने बैटल ग्राउंड को स्टार्ट करते हैं। Marvin Divine, Hober, Axel, and you know how we do. Left home in West LA, I'm not excited, so uninspired. On my way to play the bay while you're alone.
all about humanity. I didn't even get to cross. तो फ्रेंड्स कैसा लगा आपको दोनों मॉडल्स का साउंड, बताएगा मुझे कमेंट बॉक्स में। आई थिंक यार अब आपके बहुत सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे साउंड के रिलेटेड, एंड आपको पता लग गया होगा कि इन दोनों मॉडल्स पर हमें एक्चुअल पर किस तरीके का साउंड परफॉर्मेंस मिलता है। बाकी दोस्तों यार अगर आपने वीडियो को हेडफोन्स के साथ नहीं देखा होगा तो मेरी रिक्वेस्ट है आपसे, पहले आप वीडियो को हेडफोन्स के साथ देखिए, तभी आपको एग्जैक्ट में पता लग पाएगा कि यार दोनों मॉडल्स की साउंड क्वालिटी हमें किस तरीके की मिलती है। चलिए दोस्तों अब मैं अपना लाइव एक्सपीरियंस टू बी ऑनेस्ट आपके साथ शेयर कर देता हूँ। दोस्तों यार सबसे पहले चीज़ तो मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ, सीमैक्स का देख लीजिए यहाँ पर प्राइस जो है वो 3000 हमें कम देखने को मिल जाता है अगर हम FND T70X की प्राइसिंग के हिसाब से देखें, क्योंकि दोस्तों FND T70X का जो अभी करंट प्राइस चल रहा है वो है दोस्तों 15,000 रुपीज़, एंड सीमैक्स का दोस्तों अभी जो प्राइस चल रहा है वो है ओनली 12,000 रुपीज़। सो 3,000 रुपीज़ का दोस्तों यार हमें डिफरेंस देखने को मिल जाता है। बट दोस्तों अगर आपने वीडियो को हेडफोन्स के साथ देखा है तो मेरे हिसाब से आपको क्लियर पता लग गया होगा कि सीमैक्स वाला जो मॉडल है भले ही वो 3,000 रुपीज़ कम में हमें देखने को मिल जाता है, बट साउंड क्वालिटी यार उसकी बहुत ज़्यादा भयंकर हमें मिल जाती है। सबसे पहले अगर मैं बात करूँ वोकल्स क्वालिटी की, इंस्ट्रूमेंट क्वालिटी की, तो यार यहाँ पर मुझे दोनों मॉडल्स का जो परफॉर्मेंस है वो बराबर ही देखने को मिला है। मतलब यहाँ पर हम एक को पिक नहीं कर सकते हैं। बट हाँ अगर आप लोगों को दोस्तों लाउडनेस एंड बेस क्वालिटी ज़्यादा बढ़िया चाहिए तो यार यहाँ पर आपको सीमैक्स वाले को परचेस कर लेना चाहिए। दोस्तों पर्सनली मेरा जो एक्सपीरियंस रहा है, लाइव एक्सपीरियंस मैं आपको बता रहा हूँ दोस्तों, मतलब यार सीमैक्स वाले पर लाउडनेस एंड बेस क्वालिटी बहुत भयंकर हमें मिल रही थी। अगर आपको पार्टी के लिए चाहिए, आउटडोर यूज़ के लिए चाहिए तो डेफिनेटली सीमैक्स आपके लिए काफ़ी बेटर ऑप्शन होने वाला है। यहाँ पर आपको कोई भी डाउट नहीं करना है। FND T70X पर भी दोस्तों बेस क्वालिटी, लाउडनेस क्वालिटी अच्छी मिल जाती है, बट यार एज अ कंपेयर करके देखें ना हम सीमैक्स वाले से तो दोस्तों यार यहाँ पर वो टिक नहीं पाया है। सो मेरे हिसाब से अगर आप पार्टी लवर हैं तो डेफिनेटली आप सीमैक्स वाले को परचेज कर लीजिएगा, आपको काफ़ी तगड़ा एक्सपीरियंस मिलने वाला है। चीज़ तो दोस्तों हमें मिलेगी क्योंकि यार सीमैक्स वाले पर हमें 10 इंच के 4 सबवूफर मिल जाते हैं, एंड अगर हम बात करें T70X की तो दोस्तों यार इस पर हमें केवल 2 सबवूफर मिलते हैं, वो भी 8 इंच के। सो इस वजह से दोस्तों यार साउंड क्वालिटी में बहुत ज़्यादा डिफरेंस हमें मिल जाता है। स्पेशली दोस्तों अगर आपको मतलब घर हिलाने वाला सिस्टम चाहिए, आपका पूरा मोहल्ला हिल जाए, तो वहाँ पे के लिए यार दोस्तों सीमैक्स वाला ज़्यादा बेटर ऑप्शन है। सो दोस्तों यार मैंने जितना था मेरा लाइव एक्सपीरियंस वो मैंने टू बी ऑनेस्ट आपको बता दिया है। फिर भी अगर आपका कोई डाउट रहेगा तो ज़रूर से मेरे से पूछ लीजिएगा। सो यार आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि नए नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। दोस्तों मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।